शाका आईएसआई के हेड को अपने पास मीटिंग के लिए बुलाता है। शाका उससे बात कर ही रहा होता है कि अचानक मजनू आता है और आईएसआई के हेड को मार देता है। असल में शाका हरामी ने आईएसआई को डबल क्रॉस किया था और मजनू को मारा नहीं था। अब पूरे मुल्क की आर्मी में हलचल मच जाती है क्योंकि आईएसआई का हेड मारा जा चुका है और मुल्क के सबसे बड़े माफिया डॉन शाका और मजनू बन चुके हैं। मजनू और शाका के पास अपनी अपनी आर्मी होती है, अपने जंगी जहाज और अपनी तोपें होती हैं। आर्मी शाका और मजनू से जंग की तैयारी कर रही होती है और उधर शाका व मजनू की आर्मी भी जंग की तैयारी में जुटी होती है। इंटरनेशनल हेडक्वार्टर में मीटिंग होती है कि शाका को किस तरह रोका जाए, क्योंकि अगर शाका जीत गया तो वह दूसरा किम जोंग बन जाएगा। दूसरी तरफ शाका को रूस के डॉन व्लादिमीर पुतिन और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग की भी पूरी हिमायत हासिल होती है। अब आखिरकार आर्मी शाका को कैसे रोकेगी, जानने के लिए वीडियो को लाइक करें और पार्ट 6 के लिए कमेंट करें।